हेलो, गुड मॉर्निंग. जय हिंद चिल्ड्रन. वेलकम इन टुडे साइंस क्लास. चिल्ड्रन, टुडे इज टू कोल्ड ना. वेदर इज कोल्ड एंड सीजन इज विंटर. एंड व्हाट अफेक्ट्स दिस वेदर एंड सीजन? एयर, वाटर. ना, ड्यू टू द एयर कंडीशन ऑफ एयर द सीजंस आर वेदर्स आर चेंजेस. ओके, टुडे वी विल continue the same lesson, air, water and weather. Today we will complete the lesson and we will write the define words and we do some book exercise also. So children, be ready with your book, notebook. Okay children, I am sharing the book pages from where you can find about the weather. And this is in your book, page number. It is in your book. It is in page number, I think, 114. Okay, children. Let's read about the weather. हम लोग अब weather के बारे में पढ़ेंगे. क्या होता है weather? Weather means the day-to-day condition of air around us. जो हमारे और चारों ओर की air होती है, उसका condition क्या है? वो बताता है कि वहाँ का weather कैसा है. The sun, air and water together plays a great role in causing daily weather. रोज ही weather change होता है. It's depend on which things? On the presence of sun. If the sun is high, it is a sunny day. It is if the sun, if there is no sun, there is cloud, then cloudy. We will read in detail. And due to the sun, air and water together play a great role in causing the daily weather. जिसकी वजह से weather change होता है. The weather can be sunny and hot. It can be cold. It can be cloudy, rainy, dry or humid. Yes, children, sun. During the day, the air and land gets heat from the sun. So what is the role of sun? हम लोग क्या पढ़ेंगे कि sun का role क्या है weather change में? During the day, the air and land gets heat from the sun. Sun से land को और air को heat मिलती है. This makes the weather warm or hot during the day. इसकी वजह से दिन में weather गर्म हो जाता है ना, और and hot during the day time में. At night there is no sun. रात में तो sun होता नहीं है. So the land and air become cooler. So land और air क्या होती हैं? ठंडी हो जाती हैं. This makes the weather cool at night. इसीलिए दिन में तो weather थोड़ा गर्म होता है, पर रात में during night it becomes cold. Why? Because there is no sun at night. So there is no sun rays. A sun rays, what does sun rays do? They increase the temperature of the air and land. And weather and it describes how hot or cold, wet or dry, calm or stormy a place is. Weather से ही हमको पता चलता है ना कि कोई भी place hot है कि cold है, wet है या dry है, calm है और stormy है, बहुत ज़्यादा हवा चल रही है या simple gentle wind चल रही है. किसी भी place का weather इन चीजों पर depend करता है. At a particular time in a day, दिन के किसी भी समय में ये चीजें decide करती हैं कि वहाँ का weather कैसा होगा. Changing in weather are caused by the sun, wind, rain and clouds at a particular place. जो weather का change होता है वो किसकी वजह से होता है? Due to sun, wind, rain and clouds at a particular place. किसी place के में कैसी वहां पे sun की रोशनी है, wind कैसा है, rain कैसे है, clouds हैं, उस पे उस place का weather depend करता है. What are sunny days? Such days are usually hot. Generally sunny days में क्या होता है? There is high sun, bright sunshine होगा. Morning and evening are cooler when the noon time is hottest. दोपहर में after at the noon time the temperature is high. Why? Because the sun is directly the sun rays directly falls on the on us ना. तो afternoon में तो बहुत ज़्यादा गर्म होता है, hottest होता है. But in the morning and evening it is comparatively cooler. ठीक है, दीज आर द अबाउट द सनी डेज. लेट्स रीड द अनदर थिंग. एंड व्हाट आर रेनी डेज?
क्लाउड ब्रिंग्स रेन. क्लाउड क्या रहता है? वो रेन लाता है. ऑन अ हॉट डे रेन ब्रिंग्स कम्फर्ट एंड रिलीफ. जब बहुत ज्यादा गर्मी होती है उसके बाद रेन कितना हमको कम्फर्ट और रिलीफ देता है ना. एंड टू मच ऑफ रेन कॉजेस फ्लड. और जब बहुत ज्यादा बारिश होती है तो उसकी वजह से क्या हो जाती है? फ्लड्स बाढ़ आ जाते हैं. उसकी वजह से क्या होता है? देयर वॉज अ लॉस ऑफ लाइफ एंड प्रॉपर्टीज का नुकसान होता है. पीपल परेशान होते हैं. टू लिटिल रेन कॉजेस ड्रॉट. अब बारिश यदि बहुत कम भी होती है तो भी नुकसान होता है हमारा. क्लाउडी एंड विंडी डेज. ड्यूरिंग क्लाउडी डेज सन यूजली हाइड्स बिहाइंड द क्लाउड. सन क्या होता है? क्लाउड के पीछे छुप जाता है. वेयर इन विंडी देयर इज ब्रीज स्टॉर्म और गेल ब्लोज. It is cooler during the windy and cloudy days as compared to sunny days. Weather thoda cold hota hai. Let's read about the another thing which affects the weather. That is wind. Earlier we have read about the sun. After that wind. The heat of the sun causes the wind to blow. Aur sun ke heat ki wajah se hi ye blow hota hai na. Jab aapne sea breeze land breeze mein padha tha na. Jab there is a हीट आती है तो एयर को गर्म कर देती है और एयर ब्लो करता है और उसका प्लेस लेने के लिए कूल एयर आती है. इस तरीके से हम कहते हैं विंड ब्लो कर रहा है. द सन हीट्स अप द एयर. सन क्या करता है? ये एयर को गर्म कर देता है. एंड वार्म एयर इज लाइट. और वार्म एयर क्या होती है? ठंडी लाइट होती है वेट में. इट राइजेस अप और ये ऊपर को उड़ती है उठती है. टू फील्स इट्स प्लेस cool air rushes in. यही मैंने अभी बताया आपको कि heat of the sun क्या, wind कैसे चलती है, wind कैसे blow होता है. जब sun rays आती है तो वो air को sun rays गर्म कर देती है. तो light air क्या है? वो rise up करता है, ऊपर को उठता है. और उसका place लेने के लिए कौन सी जगह कौन आता है? cool air rushes in. empty हो जाता है जब warm air ऊपर उठ जाता है तो उसकी हवा उस जगह को लेने के लिए ठंडी हवा cool air rushes in. और हम बोलते हैं कि विंड ब्लो कर रही है. यही जो कूल एयर आती है हॉट एयर के प्लेस को रिप्लेस करने के लिए इसी को विंड का ब्लो कहते हैं. एंड वी फील इट. एंड व्हाट इज और क्या किसकी वजह से वेदर इफेक्टेड होता है? वाटर. प्रेजेंस ऑफ वाटर वेपर इन द एयर. द हीट ऑफ द सन चेंजेस द वाटर ऑन द सर्फेस ऑफ द ओशियन रिवर लेक्स इंटू वाटर वेपर. जो यहाँ पे होती है समुद्र के नदियों के ऊपर, समुद्र के ऊपर का जो सरफेस होता है वहां पर क्या होता है कि सन की हीट पड़ती है और वहां पे एवेपोरेशन का प्रोसेस होता है. वाटर किस में चेंज हो जाता है? वाटर वेपर में. व्हेन द एयर कंटेन्स अ लॉट ऑफ वाटर वेपर इट इज कॉल्ड ह्यूमिड और मॉइस्ट. जबकि हमारे चारों ओर की एयर में बहुत ज्यादा वाटर वेपर होती है तो हम क्या कहेंगे कि द एयर इज ह्यूमिड. कि एयर ह्यूमिड है और यह मॉइस्ट है ना, नमी है. Places which are close to the sea have humid weather. वो areas जो समुद्र के किनारे होते हैं cities वो comparatively humid होते हैं. क्यों? क्योंकि वहां पे बहुत बड़ा sea लगा हुआ है और sea से water evaporate हो रहा है, water vapor में change हो रहा है. तो naturally वो water vapor वहां के cities city के ऊपर के sky के air में होंगे. When the air has little water vapor और जबकि air में water vapor बहुत कम होती है The weather is dry. तो वेदर कैसा हो जाता है? ड्राई हो जाता है ना. एंड क्लाउड ऑल्सो इफेक्ट अ मेजर रोल. ठीक है, ह्यूमिड डे के लिए इज डिपेंड अपॉन वॉटर वेपर. और क्लाउड्स क्या करते हैं? हमने अभी देखा था ना, क्लाउडी डे बना देते हैं. द क्लाउड ब्लॉक्स द सनलाइट. क्लाउड आ जाते हैं सन और हमारे बीच में और ये किसको ब्लॉक कर देते हैं? सनलाइट को. So the air and the land do not heat up too much. और जब land पे air पे heat आएगी ही नहीं sun की तो वो गर्म ही नहीं होगी. Therefore cloudy days are cooler than the clear days. Normal days जो clear days sunny days होते हैं उनकी अपेक्षा ये cloudy days cooler होते हैं. क्यों cooler होते हैं? क्योंकि ये sun rays को आने ही नहीं देते हैं. And rain also affect the weather of particular day. आप बोलते हैं ना आज rainy day है. Clouds also bring it rain. और clouds क्या लाते हैं अपने साथ? बारिश. Rainy days are wet and humid. और rainy days क्या होते हैं? वो कैसे होते हैं बेटा? Wet होते हैं, dry नहीं होते हैं. Wet होते हैं and humid होते हैं. क्योंकि water उस बहुत सारा atmosphere में air में क्या होता है? Water भी present हो जाता है, बहुत सारा present होता है. तो हम कहते हैं the weather is humid. Okay.
सो वी हैव लर्न अ लॉट ऑफ अबाउट द वेदर. हमने वेदर के बारे में बहुत चीजें पढ़ी. वेदर किसकी वजह से होता है? वेदर इज इफेक्टेड ड्यू टू द सन की वजह से था, द अमाउंट ऑफ वाटर वेपर की वजह से था. जब सन हाई था देयर वाज सनी डे, सनी वेदर हो गया था, गर्म वेदर हो गया था. एंड इफ देयर इज लॉट ऑफ वाटर वेपर देन वेदर कैसा हो गया था? ह्यूमिड हो गया था, हुआ था ना. और जब नहीं होता है वाटर वेपर देन वेदर ड्राई होता है. जस्ट लाइक दैट व्हेन देयर इज क्लाउड तो वेदर कैसा हो गया? क्लाउडी हो गया. डे कैसा रहा? क्लाउडी रहा. एंड व्हेन इट क्लाउड ब्रिंग्स रेन और जब बहुत सारी बारिश होने लगी देन वेदर कैसा हो गया? इट्स बिकम रेनिंग. अप्स एंड वेदर कैन बी चेंज विद इन फ्यू आवर्स इन द सेम डे. आप कभी मॉर्निंग में उठते हो आपको बहुत ज्यादा रेन होती दिखाई देती है बट एज द टाइम पासेस 10 o'clock 11 o'clock होता आप देखते हो सन हाई आ जाता है. तो वेदर तो चेंज हो गया, मॉर्निंग में रेनी था बट इन आफ्टरनून इट बिकम सन. ठीक है. सो वेदर के बारे में, वेदर किस किस से इफेक्टेड होता है ये भी आपको पता चल गया. एंड इट इज अ टेम्परेरी फेज और ये थोड़े समय के लिए होता है. एंड इट इज चेंज ड्यूरिंग द सेम डे. एक ही दिन में वेदर चेंज हो जाता है. बट लेट्स रीड अबाउट सीजन. कौन सा सीजन चल रहा है अभी? विंटर सीजन. लेट्स रीड की सीजन किसकी वजह से होता है, चेंज इन सीजन क्यों होता है. वी विल रीड इन डिटेल. इट इज इन योर बुक पेज नंबर 115. When the same time of weather continues for few months, जब एक ही जैसा वेदर बहुत दिनों तक लगभग एक जैसा वेदर होता है few months के लिए we call it a season. तो हम उसको क्या कहते हैं? Season कहते हैं. And in India season कितने time के लिए होता है? बहुत लंबे time के लिए होता है. और जब weather continues the same, जब एक ही जैसा weather बना रहता है. In India जनरली वी हैव 3 मेन seasons. हमारे इंडिया में क्या है कि मेनली 3 seasons होते हैं, समर, मॉनसून एंड विंटर. जनरली ये 3 seasons होते हैं. सम पार्ट्स ऑफ आवर कंट्री हैव 2 मोर seasons. लेकिन हमारे इंडिया में इतनी वैरायटी है, इतना ज्यादा वेरिएशन है कि हमारे कुछ एरियाज में क्या है, ऑटम और स्प्रिंग सीजन भी होता है. इन ऑल ओवर द वर्ल्ड स्प्रिंग सीजन एक बहुत इंपॉर्टेंट और काफी लंबे टाइम के लिए होता है. यूएसए एंड अदर यूरोप कंट्रीज एंड ऑटम इज ऑल्सो फॉर अ लॉन्ग टाइम. बट इन आवर इंडिया इट इज ओनली फॉर सम एरियाज, ओनली सम पार्ट ऑफ द कंट्री हैव 2 मोर सीजन. जनरली इंडिया में कौन से मेन मेजर सीजन चेंज होते हैं? समर, मानसून एंड विंटर. लेट्स रीड इन डिटेल वन बाई वन. आप सब जानते भी हो द समर. The summer months last from April to June. Summer कब से कब तक के लिए होता है? ये April month से शुरू होता है और end कब होता है? June में. The weather is mostly hot. इस समय weather बहुत गर्म हो जाता है. Even you can't move without outside. आप in the afternoon, in the mid में, जब afternoon में आप इतना ज़्यादा high sun होता है इन seasons में कि आप बाहर निकल ही नहीं सकते हो, ना? You will get a high sunburn. आपको sunburn हो जाएगा. And what in what which month it happens? Generally it happens in the month of April to June. And the season of April to June is known as summer season. And how is the weather? It is hot. Mostly hot होता है. कभी कभी एक आध बार बारिश हो भी जाती है, बस mostly hot होता है. Okay? In summers what we do? We like to go this in this swimming pool. Na? हम लोग इस तरीके से water park में, swimming pool में, we enjoy. जब हम ठंडा पानी, क्योंकि there is too much hot, तो हमको किससे आराम मिलता है? जब हम ठंडे पानी में जाते हैं, और हम drink क्या करते हैं? Cold drink खाते हैं, पीते हैं, ice creams खाते हैं, ठंडी चीजें हम लोग लेते हैं, and juices हम लोग fruits के juices लेते हैं, और जो water loss होता है, उस कमी को हम पूरा करते हैं. मानसून क्या होता है? दिस इज द अनदर टाइप ऑफ मेजर सीजन ऑफ इंडिया. समर इज फॉलोड बाय मानसून. समर के जस्ट बाद कौन सा सीजन आता है? मानसून सीजन आता है. द मानसून लास्ट फ्रॉम जुलाई टू सेप्टेम्बर. और ये कब से कब तक चलता है? मोस्ट प्रोबेबली ये जुलाई से शुरू होता है और सेप्टेम्बर में खत्म होता है. जुलाई, अगस्त, सेप्टेम्बर, दिस इज ऑफ 3 मंथ्स. एंड ड्यूरिंग द मानसून it rains on most days.
क्या होता है, सारे समय मैक्सिमम टाइम बारिश होना होता रहता है. एंड फार्मर्स ग्रो क्रॉप इन दिन सीजन्स. और फार्मर्स के लिए ये मानसून सीजन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको क्या है बेटा, किसी प्लांट को या क्रॉप को उगाने के लिए पानी की जरूरत होती है. और क्या होता है, मानसून सीजन में नेचर अपने आप ही इतना सारा वाटर दे देता है कि उनको किसी ट्यूबवेल या किसी चीज आर्टिफिशियल सोर्स पे नहीं डिपेंड करना होता है. और ये देख रहे हो धान की खेती ये लेडीज कर रही हैं फॉर ग्रोइंग दिस धान. आपको बहुत ज्यादा राइस की जो खेती थी, बहुत ज्यादा वाटर की जरूरत होती है. तो मानसून सीजन में इस तरीके के जो क्रॉप्स होते हैं जिनको टू मच वाटर चाहिए वो उगाए जाते हैं. एंड मोस्टली द क्रॉप्स नीड वाटर एंड दैट इज व्हाई इट इज द बेस्ट सीजन फॉर ग्रोइंग क्रॉप्स. ओके, विच सीजन? मानसून सीजन. आफ्टर दैट इट इज फॉलोड बाय द विंटर मंथ लास्ट फ्रॉम द दिसंबर टू मार्च. और दिसंबर से मार्च तक मोस्टली क्या होते हैं, विंटर होता है. द वेदर इज मोस्टली कोल्ड ड्यूरिंग दिस मंथ्स. अभी कौन सा मंथ चल रहा है, इट इज द मंथ ऑफ जनवरी ना, और तो कौन सा सीजन हमारा चल रहा है, विंटर सीजन. यू ऑल आर फीलिंग कोल्ड इन दिस सीजन ना. लेट्स रीड अनदर थिंग अबाउट सीजन. व्हेन द वेदर रिमेंस ऑलमोस्ट द सेम फॉर मेनी डेज इट इज कॉल्ड सीजन. एंड देयर आर फाइव मेन सीजन्स इन इंडिया. इंडिया में अब तीन वो सीजन और दो और हमने क्या बताया, स्प्रिंग एंड ऑटम. चलो लेट्स रीड दिस ऑल्सो इन डिटेल. The weather is in the summer season. The weather is very hot during the summers. At some places, hot wind blows. जिसको कि हम बोलते हैं लू चल रही है, hot wind. The days are long and nights are short. क्या होता है? Days बहुत लंबे होते हैं, sunset बहुत देर में होता है, nights छोटी होती हैं. बहुत जल्दी early morning में sunrise हो जाता है. People wear cotton clothes. They enjoy the juices, mangoes, ice creams. And air conditioners and room coolers are also used during this season. Without using these things, you cannot be leave easily. This is a picture of spring season. Spring में देख रहे हो कितना सुंदर season होता है. इसमें से इतने सुंदर सुंदर flowers खिलते हैं ना, spring में flowers bloom करते हैं. And this is the autumn season, monsoon season. मॉनसून सीजन में क्या होता है, इट रेन्स मोस्ट ड्यूरिंग द मॉनसून सीजन. रेन ब्रिंग्स रिलीफ फ्रॉम हीट ऑफ द समर सीजन. इट प्रोवाइड्स वाटर फॉर ग्रोइंग क्रॉप्स. एट द सेम प्लेस इट्स लीड्स टू फ्लड ऑल्सो. और हमारी कंट्री में कुछ कुछ एरियाज क्या होते हैं मॉनसून सीजन में, वहां पे बाढ़ आ जाती है जब बहुत ज्यादा बारिश होती है. और हम लोग क्या यूज करते हैं, रेन कोट, गम बूट्स, अम्ब्रेला. वी यूज टू कीप अस ड्राई. लेट्स रीड about another season. In some part of the India there is autumn season also. The weather starts getting cold during the autumn season. Autumn season mein thoda thoda cold hona shuru ho jata hai. Leaves starts turning yellow. And leaves kaise hone lagti hai, peeli padne lagti hai. And eventually shade by the trees. Aur uske baad wo ped un pattiyon ko gira deta hai. This season comes before the winter. Ye season kab aata hai beta? विंटर के पहले आता है. और इस सीजन को क्या कहते हैं, ऑटम सीजन होते हैं. ऑटम सीजन में क्या होता है, जो ट्रीज होते हैं वो शेड्स को लीव कर देते हैं. हाँ, ऑटम के बाद एक इंपॉर्टेंट सीजन, इट्स लास्ट फ्रॉम द रेनी सीजन. सीजन इज फॉलोड बाय शॉर्ट ऑटम सीजन एंड इट लास्ट फ्रॉम अक्टूबर टू नवंबर. ये अक्टूबर से नवंबर तक चलता है. What happened in this season? Most trees shed their leaves during autumn. ठीक है, October to November. फिर क्या होता है, spring season. In the northern part of India, there is a short spring season during the month of February and March. February और March में India के northern part में spring season होता है. It is neither too hot nor very cold. हम लोग इस season को पसंद करते हैं ना, February March घूमने के लिए. Not very cold. And it is spring में क्या होता है, नहीं बहुत ज्यादा ठंडी होती है और नहीं बहुत ज्यादा कोल्ड होता है, नहीं बहुत ज्यादा गर्मी होती है. Many flowers bloom during this time. और इस सीजन में क्या होता है, सबसे ज्यादा फ्लावर्स ब्लूम करते हैं. ये देखो ऑटम सीजन का, ऑटम सीजन क्या होता है, इसमें लीव शेड्स होती है, लीव गिरती है. और स्प्रिंग सीजन में क्या होता है बेटा, नए नए फूल पत्ते आते हैं. अब देख लो, दिस इज द डिफरेंस बिटवीन द स्प्रिंग एंड ऑटम सीजन. यू कैन सी इन दिस योर बुक ऑल्सो, पेज नंबर 115.
These all pictures are present in your book at page number 115. Okay? Let's read the app. Now, today we will do some book exercises also. Let's read the some book exercises, children. You will open the book page number 116. 116. And children, the what type of food we eat, this all depends upon the time, weather, na? Season. किस सीजन में क्या फ्रूट वगैरह हम लोग खाते हैं. लेट्स डू वन बुक एक्सरसाइज. यू ऑल आर रेडी विद योर पेंसिल्स. ओके, दिस इज द टेक द करेक्ट ऑप्शन एंड इट इज पेज नंबर 116. ओपन डियर पेज नंबर 116. लेट्स डू. चलो हम लोग करके जरा देखे तो पेज नंबर 116. यस, लेट्स डू. Take the correct answers. What we have to do? We have to take the correct answers. हमको correct answer को take करना है, ठीक है? We have to take the correct answer. Air contains, number one, air contains gases, water vapor, both of these. Air में क्या होता है? Gas होता है, water vapor होता है, या दोनों चीज होती है? Of course, both of these. Then you will tick mark the C. आप कौन सा टिक करोगे? C वाला. Both of these. क्या होता है बेटा एयर में? Both of these. दोनों चीजें होती हैं. Now, a strong wind usually with rain and thunder cause a क्या करती है? It causes a storm. आंधी लाती है ना? Yes, the C is the right answer here also. Let's read the third. You all do use your pencils. And in the book number, book page number 116, you all do with me. In the water cycle, condensation take place. Condensation कहाँ पे होता है? Trees पे होता है, air में होता है, river में होता है. River के ऊपर तो evaporation होता है ना? It take place in the air. Condensation take place in the air. Water cycle में condensation कहाँ पे होता है? Air में होता है. You all take this answer. Air. Come to the next. Warm air is, warm air कैसी होती है? Heavy होती है, light होती है और colorful होती है. The warm air is light. Light होती है ना और ऊपर क्यों उठती है? Yes. You all take dear. सब लोग मेरे साथ take करोगे. Come to the last one. In summer, the days are mostly. Summer में days कैसे होते हैं बेटा? Cold. Hot और pleasant. Summer में तो days are mostly hot. Summer में days कैसे होते हैं बेटा? The days are hot. I think you all are able to see and complete this. Now, ये आपको मैंने बड़ा करके दिखा दिया. Air contains gases and water vapor both. A strong wind usually with rain and thunder cause a storm. In water cycle, condensation take place in the air. Warm air is light. In summer season, the days are mostly hot. So, let's do the another. हम लोग दूसरा वाला एक. Children, now we are going to do the notebook one. You open your notebook. And today we will write the defined words. You first fill the index. In index, you will fill the lesson number 12, air, water, and weather. And from the new page, you start writing the defined words. कहाँ पे लिखोगे आप? New page पे लिखोगे. I am going to share and I will share this also on Edonex app. मैं आपको Edonex app पे defined words दूंगी भी कर. This time you understand कि defined words में मैं क्या दे रही हूं. हाँ, yes, you will start from the new page. At the top here you will write the name of the lesson. Lesson number 12, air and water. मैं लिख दूं या आप लिख लोगे? लिख लोगे ना यहाँ पे? You all can write lesson number 12, air and water. Air, water and weather. चलो मैं लिख ही देती हूँ बिकॉज पता नहीं आप लिख पाओगे कि नहीं. You have to write air, water and weather. What you will write here, बेटा?
आप लिखोगे यहाँ पे एल डैश 12, मतलब यू ऑल विल राइट हियर, आप यहाँ पे लेसन 12 लिखोगे ऊपर में। हाँ, एल डैश 12, और लेसन का नाम हमारे क्या है बेटा, लेसन का नेम एयर वाटर एंड वेदर, डब्ल्यू ई ए टी एच ई आर। ओके, देन यू विल लीव अ लाइन एंड राइट द डिफाइंड वर्ड्स। इसको थोड़ा बड़ा बड़ा आप लिखोगे। हाँ, डिफाइंड वर्ड्स में क्या है, नंबर वन इज वेदर। व्हाट इज वेदर, वेदर इज द कंडीशन ऑफ एयर वाटर, यहां पे भी आप कॉमा दे दोगे, हियर यू विल ऑल्सो पुट कॉमा। हाँ, एयर वाटर रेन एंड सन ऑफ अ पर्टिकुलर प्लेस एट अ पर्टिकुलर टाइम, एक पर्टिकुलर प्लेस का वेदर किसी एक पर्टिकुलर प्लेस पे होता है और एक पर्टिकुलर टाइम पे होता है ना, ये हमने देखा था ना, एक ही दिन में वेदर अलग अलग टाइम पे अलग अलग हो सकता है। एंड व्हाट इज सीजन, अ टाइम पीरियड व्हेन वन टाइप ऑफ वेदर कंटिन्यूज फॉर अ फ्यू मंथ्स, तो फिर वो क्या कहला जाता है, सीजन। एंड व्हाट इज एटमॉस्फेयर, द लेयर्स ऑफ एयर अराउंड द अर्थ इज कॉल्ड एटमॉस्फेयर। ओके, एंड व्हाट इज एवेपोरेशन, द प्रोसेस ऑफ चेंज ऑफ लिक्विड इनटू वेपर एट ऑल टेम्परेचर इज कॉल्ड इवेपोरेशन। यहाँ पे यू ने इवेपोरेशन, ठीक है, क्या होगा बेटा, इवेपोरेशन, यू विल करेक्ट द स्पेलिंग ई वी ए पी ओ आर ए टी आई, यू यू विल डिलीट, आप यहाँ पे यू डिलीट कर दोगे, ठीक है, इवेपोरेशन। ओके चिल्ड्रन, You all will complete this from the Edonex app. I will share this in the PDF form from where you will write this defined words and the book exercises you have done with me. In the next class, we will complete the another book exercises and we will write the another thing of the notebook work, that is give two examples, write short notes. Okay. Bye bye children. Meet you soon in the next class.